देखिए भाइयों, ये टायर देख सकते हैं आप लोग, टायर देख सकते हैं। ये वाला टायर है KTM R15। देख सकते हैं आप लोग मन्नन भाई। कौन सा टायर है ये वाला? जुनैद भाई और सरफराज भाई की लड़ाई हो चुकी है, देख सकते हैं। अरे सरफराज भाई यार, सरफराज भाई क्यों भिड़ रहे हो? ए भड़ भीड़ मत। ये देखिए गाइस, इधर तू कमा, इधर मार, तू इधर। रमजान तो आज है, रमजान भाई घाटा सहल ये है। कल से ईद है ना भाई? इसके बाद नहीं सहल। कल ईद है भाई, कल ईद है, कल ईद आज की छुट्टी ईद रहेगी, मना ली गई है। ठीक है। और यहाँ अपने भारत में कल हो जाएगी। कल ईद हो जाएगी? हाँ। अच्छा, और कुछ बंद रहेगी। देख सकते हैं गाइस, टायर और देख। पूरा छा रहा है मीडिया वाला, वही चीज बंद रहेगा मतलब। अरे कितना मिलेगा, चोरी छिपके मिलेगा। ले हमने वहाँ त्योहार है ना भाई, इस साले को तो काट के खा देगा मन कर रहा है साले। उसको तो काट के खाएंगे। जहाँ मशीन ज़्यादा है वहाँ तो ज़्यादा ही नहीं है, कम रहता है वहाँ ओए ओए करता है झंडा सारे मीडिया वाले को मन्नान भाई बहुत खुश हैं, कल ईद है। मन्नान भाई वहाँ जाएगा झंडा लेके ओए ओए करने, जहाँ ज़्यादा रहेगा वहाँ जाएगा ही नहीं झंडा। कल काला झंडा लेने के साला कुछ बुला रहा था। हमारे यहाँ काला झंडा नहीं।